एक लड़का अपने घर आता है, तभी वह देखता है कि उसकी गर्लफ्रेंड किसी दूसरे लड़के के साथ किस कर रही है। यह देखकर लड़का गुस्से में आ जाता है और उस लड़के से कहता है, तुम मेरे घर में क्या कर रहे हो, मैं तुम्हें बहुत मारूंगा। तभी लड़की बीच में आकर उस लड़के को पकड़ लेती है और अपने बॉयफ्रेंड से कहती है, तुम इसे क्यों मार रहे हो, इससे मैं प्यार करती हूँ। इसके बाद लड़की उस दूसरे लड़के का खून पोंछने लगती है और उधर पहला लड़का यह सब ध्यान से देख रहा होता है। तभी दूसरा लड़का कहता है, तुम यहाँ से चले जाओ, हमें आपस में बात करने दो। दोनों लड़के लड़की से कहते हैं कि वह चली जाए। लड़की वहाँ से चली जाती है। फिर पहला लड़का पूछता है, क्या तुम इससे प्यार करते हो? दूसरा लड़का सिर हिलाकर कहता है, नहीं, पहले वह मुझसे प्यार करती थी। तब पहला लड़का कहता है, पहले वह मुझसे भी बहुत प्यार करती थी, लेकिन वह सिर्फ अपने बारे में सोचती है, अब वह तुमसे बहुत प्यार कर रही है। यह सारी बातें ध्यान से सुन रहा था।